मॉर्निंग एंड अस्सलाम वालेकुम बेटा, कैन यू हियर मी ऑल? गर्ल्स एंड बॉयज, कैन यू हियर मी बेटा? काइंडली रिप्लाई मी. बेटा, आई एम नॉट गेटिंग योर रिप्लाई. वालेकुम सलाम. उमजिला, कैन यू हियर मी बेटा? ओके ओके. फर्स्ट ऑफ ऑल लेट मी आस्क यू, हु इज दिस मोहम्मद दाऊद काशिफ? काइंडली रीनेम योर सेल्फ बेटा, काइंडली रीनेम योर सेल्फ. हरिया Okay, now we are going to start today's lecture. Dawood Kashif. Who is this Muhammad Dawood Kashif? First of all, beta, rename yourself. Okay, it's Harim. Beta, always join your class with your own name kindly, okay? Otherwise, it will be very difficult for the teachers to maintain the record of your attendance, okay? Walaikum salam, Amna beta. Those who are present right now, kindly write your attendance in the chat box. Okay, now we are going to start today's lecture. Today we are going to have our lecture number 30, and date is 27th of August 2020. And before I start my lecture, let me remind you people that today is the day to collect your copies. Only collection, not submission, okay? You must have an idea about this thing, that today is the day only for the collection of the copies. The copies, as for example, your literature copies are with me for checking. So you people are only supposed to collect your copies from school, not a submission day for the copies, okay? Your submission day will be now 12th of September. Today is only the collection day for the copies. You will collect your copies from teachers, because your MPs monthly tests are going to start from 1st of September. So for the preparation of these monthly tests, you should have your both the journals, the literature and the language one. That is why today is only collection day of copy, like you will be coming to school for the collection of your journals that your teachers are having, okay? As you all know that your language journals are with you, so this ongoing week is our language week, and today we are going to have our lecture number 30. Today we are going to have our lecture number 30, and date is 27th of August 2020. Okay, as you all know that nowadays we are doing translations, okay? We did present indefinite tense, we did present continuous tense, we did present perfect, and then present perfect continuous tense. So today I have included two tenses in my today's lecture. The first tense is past continuous tense, and the second one is past perfect tense, okay? Now we are going to start about the translation of past continuous tense, okay? Obviously, past continuous tense are very simple and very easy tense, and the structure already you people know. But you people mostly make confusion between past continuous tense and past perfect continuous tense. This is the basic thing that you should understand, that you should know there is a key difference between past continuous tense and past perfect continuous tense. First of all, we will see the structure of this tense. First of all, we will see the structure of this tense. Okay, let me check the chat box if somebody is asking me a question. Okay, the people are marking the attendance. Okay. So, we are going to study first of all about the structure of past continuous tense. This is affirmative, negative, and interrogative. Okay, first of all, affirmative sentences. Obviously, you know the helping verb. What helping verbs do you use in past continuous tense? It's was, were, first form of verb, and ing, like she was cooking all morning. Then we have negative sentence.
same helping verb will be was verb plus not plus first form of verb and ing. Walaikum salam, Aisha beta. Okay. She was not sleeping when he came home. Was verb plus subject plus verb plus ing, first form of verb plus ing. Obviously, we have to make this sentence interrogative and helping verb will come first. So, was or were according to the subject will come first. This is a basic tense and you all know it's already the simplest one. Was, were, first form of verb and ing. Okay. So, now we are moving towards the translation. Of this one. Let's move forward. Okay, Urdu identification. Obviously, Urdu identification is raha tha, rahe the, rahi thi. And if we talk about past perfect continuous tense, the Urdu identification of past perfect continuous is also the same. Raha tha, rahe the, rahi thi. Okay? But the basic difference, who is going to tell me the basic difference between past continuous and past perfect continuous? क्योंकि अगर हम उर्दू आइडेंटिफिकेशन की बात करें तो उर्दू आइडेंटिफिकेशन पास्ट कंटीन्यूअस की भी रहा था रहे थे रही थी है और पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस की भी रहा था रहे थे रही थी है बट व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन दीस टू टेंसेस हाउ कैन यू आइडेंटिफाई दैट दिस वन इज पास्ट कंटीन्यूअस एंड दैट वन इज पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस हरि अप हु इज गोइंग टू रिप्लाई I hope you must be typing your answers. But I am asking you something. There is a difference between past continuous tense and past perfect continuous tense. Because if we talk about Urdu identification of these two tenses, the Urdu identifications are same. रहा था रहे थे रही थी पास्ट कंटीन्यूअस टेंस के एंड में भी आता है और पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस के एंड में भी आता है बट व्हाट इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन दीज टू हाउ कैन यू आइडेंटिफाई दैट दिस वन इज नो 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 मीशा एंड क्लास 10 बेटा मैं आपको ये बात पहले भी बता चुकी हूँ कि जब आपके पास सिंपल उर्दू के सेंटेंस में रहा था रहे थे रही थी आ रहा होगा That will be past continuous tense. For example, बच्चे cricket खेल रहे थे ये एक सादा जुमला है past continuous tense का लेकिन अगर मैं कहूँ बच्चे दो घंटे से cricket खेल रहे थे इसमें difference क्या आया दो घंटे का difference. The basic difference is time period. Past continuous tense में कभी भी आपके पास कोई time period नहीं होगा सिंपल जुमले होंगे लाइक वो खेल रहा था बच्चे जा रहे थे बच्चा रो रहा था लड़की सो रही थी मेरी वालदा खाना पका रही थी सो बीस का जहाँ पर हमारे पास सिर्फ रहा था रहे थे रही थी आ रहा हो सिंपल दैट इज पास्ट कंटीन्यूअस टेंस लेकिन अगर रहा था रहे थे रही थी के साथ हमारे पास टाइम पीरियड भी आ जाए लाइक दो घंटे एक दिन चार साल जनवरी से हफ्ते से पीर से तो दीज काइंड ऑफ सेंटेंसेस आर पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस इसी तरह अगर हम लोग प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस की बात करें तो मैं कहूँगी मेरी वालदा खाना पका रही है मैं अपना काम कर रही हूँ रहा है रहे है रही है लेकिन अगर मैं इसमें टाइम डाल दूँ तो मैं दो घंटे से अपना काम कर रही हूँ मेरी वालदा सुबह से खाना पका रही है तो द बेसिक डिफरेंस इज टाइम पीरियड जब हमारे पास टाइम पीरियड आ जाता है तो टाइम पीरियड की वजह से टाइम पीरियड की वजह से वो टेंस परफेक्ट टेंस बन जाता है ठीक है अगर टाइम पीरियड नहीं होगा सिंपल सेंटेंस होगा तो दैट विल बी कॉन्टिन्यूस टेंस सिंपल कॉन्टिन्यूस टेंस लेकिन अगर उसमें टाइम पीरियड आ जाएगा तो दैट विल बिकम परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस इधर Present perfect, either past perfect or future perfect. Is it clear now, class 10? Is the difference between continuous and perfect continuous tense clear to all of you? Hurry up, reply me. Okay. So the basic difference is time. जहाँ आपके पास time आ जाएगा वो perfect continuous बन जाएगा
जहाँ टाइम के बगैर कोई जुमला होगा, सिंपल रहा रहे रही, सिंपल रहा था रहे थे रही थी, वो कॉन्टिन्यूस कहलाएगा। लेकिन अगर उसमें टाइम पीरियड आ जाए 2 घंटे, 4 दिन, 6 महीने, दैट विल बिकम परफेक्ट कॉन्टिन्यूस टेंस। ओके, सो उर्दू आइडेंटिफिकेशन ऑफ पास्ट कॉन्टिन्यूस टेंस इज रहा था, रहे थे, रही थी। ओके, नाउ वी आर गोइंग टू डू द ट्रांसलेशन ऑफ दिस टेंस एंड यू पीपल आर गोइंग टू ट्रांसलेट। आई एम नॉट गोइंग टू ट्रांसलेट इट। ओके, ओके, वो तेज दौड़ रहा था, हु इज गोइंग टू ट्रांसलेट इट? वेरी गुड, वेरी गुड। वो तेज दौड़ रहा था, ही वॉज रनिंग फास्ट। ओके, वेरी गुड। ओके, हम गहरी नींद सो रहे थे। वेरी गुड आमना। अच्छा फायसा, अब आपने जब स्लीपिंग का लिख लिया है तो फिर स्लीप का जरूरत नहीं है, ठीक है? या फिर गहरी नींद को साउंड स्लीप भी कहा जाता है। ओके, इज इट क्लियर फायसा? ओके, कुत्ता रात को भौंक रहा था। Very good, Nisha. Very good. The dog was barking at night. Very good. Okay. बच्चे शोर मचा रहे थे। बच्चे शोर मचा रहे थे। Very good. The children were making noise. Very good, girls. हमेशा ऑन द डेली बेसिस जस्ट फ्यू गर्ल्स आर ऑलवेज देयर टू आंसर मी रिपीटेडली लाइक हनी, फायजा, मीशा, गुड़िया, या फिर बॉयज में विसाम पार्टिसिपेट करते हैं, आमना हमेशा पार्टिसिपेट करती है, दानियाल, सिर्फ ये 2-4 बच्चे हैं। अदीना, आपका मुझे कोई जवाब नहीं मिल रहा। आई डोंट नो व्हाट अदर क्लास इज डूइंग, व्हाट अदर स्टूडेंट्स आर डूइंग, एंड आई एम 100% श्योर अबाउट दिस थिंग। आफ्टर लॉगिंग इन योर क्लास You just write your present in the chat box and then you go to sleep. Hamesha, I am 100% sure about this thing. The class ko log in karne ke baad aap log apni attendance lagate hain aur attendance lagane ke baad aap log sone chale jaate. You don't care, you damn care at all what the teacher is telling you. As you wish, nuksan aap logon ka hai, mera nahi hai. Okay. Okay. Driver car tez nahi chala raha tha. Yes, very good, very good. Aslam cricket nahi khel raha tha. Aslam cricket nahi khel raha tha. Very good, Sabiha. Aslam was not playing cricket. Very good. Okay. Chaprasi ghanti nahi baja raha tha. चपरासी घंटी नहीं बजा रहा था। यस, द पियन वॉज नॉट रिंगिंग द बेल। ओके, द पियन वॉज नॉट रिंगिंग द बेल। वेरी गुड, वेरी गुड नम्रा। ओके, वो झूठे बहाने नहीं कर रहे थे। बेटा झूठे बहाना लेम एक्सक्यूज, दे वर नॉट मेकिंग लेम एक्सक्यूजेस। They were not making lame excuses. क्या आप सर्दी से कांप रहे थे? या फिर वर यू शिवरिंग भी हो सकता है। ओके, शिवरिंग इज ऑल्सो कांपना।
Were you shivering with cold or trembling with cold? Okay. So, क्या वो आग जला रहे थे? क्या वो आग जला रहे थे? Who is going to answer me? Were they burning the fire? Okay. तुम इधर उधर कहाँ फिर रहे थे? तुम इधर उधर घूमना यानी कि roaming around, okay? Yes, good, Nisha. Where were you roaming? Roaming का मतलब ये है कि इधर उधर बेमकसद घूमना. Okay. लोग किसका इंतजार कर रहे थे? अच्छा लोग किसका इंतजार कर रहे थे? फॉर होम पहले आएगा. ओके, फॉर होम वर द पीपल वेटिंग फॉर. ओके, बहादुर अफसर को तमगा दिया जा रहा था. नाउ विच काइंड ऑफ सेंटेंस इज दिस? हरी अप, विच काइंड ऑफ सेंटेंस इज दिस? बहादुर अफसर को तंबा दिया जा रहा था. यस, वेरी गुड निशा. इट्स अ पैसिव सेंटेंस क्योंकि तंबा दिया जा रहा था. एक्शन इज बीइंग मोर एम्फसाइज्ड एंड फोकस्ड, बट हु वाज गिविंग दैट तंबा? वी डोंट नो. हु इज द डूअर ऑफ दैट एक्शन? वी डोंट नो. वी ओनली अबाउट नो अबाउट द एक्शन दैट अफसर को तंबा दिया जा रहा था. द ब्रेव ऑफिसर वॉज बींग अवॉर्डेड कह लें या वॉज बींग गिवन अ मेडल कह लें. तमगा मेडल को कहा जाता है. अ मेडल वॉज बींग गिवन टू द ब्रेव ऑफिसर या अ ब्रेव ऑफिसर वॉज बींग गिवन अ मेडल. ओके, बोथ आर द फाइन वन. ओके, नाउ शरारती बच्चों को सजा दी जा रही थी. यस, द नॉटी चिल्ड्रन वर बींग पनिश्ड. Naughty children were being punished. Naughty children were being punished. Okay. So this was about the translation of past continuous tense. के जिसमें हम लोग ने ये देखा कि first of all the structure of past continuous tense is was were, first form of verb and ing plus. Second thing is the auto identification of past continuous tense is raha tha, rahe the, rahi thi. इसी तरह मैंने आपको बताया कि past continuous tense के end में भी raha tha, rahe the, rahi thi आता है और past perfect continuous tense के end में भी raha tha, rahe the, rahi thi आता है. But how can you identify between these two tenses? The best identification is that कि अगर हमारे पास सिंपल पास्ट कंटीन्यूअस टेंस होगा तो उसके एंड में रहा था, रहे थे, रही थी आ रहा होगा. बट अगर हमारे पास पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस होगा तो उसमें हमारे पास टाइम पीरियड गिवन होगा. जैसे फॉर एग्जांपल वो तेज दौड़ रहा था तो आप इसमें कोई भी टाइम पीरियड ऐड कर सकते हो कि वो एक घंटे से तेज दौड़ रहा था, हम गहरी नींद सो रहे थे, हम सुबह से गहरी नींद सो रहे थे. तो जैसे ही आप इसमें टाइम डालोगे, टाइम पीरियड या टाइम ड्यूरेशन डालोगे तो वो परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस बन जाएगा. इसी तरह अगर हम प्रेजेंट कंटीन्यूअस और प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस की बात करें तो मैं कहूँ कि वो तेज दौड़ रहा है, इट्स सिंपल प्रेजेंट कंटीन्यूअस टेंस. लेकिन जैसे ही मैं इसमें लिखूँ कि वो दो घंटों से तेज दौड़ रहा है तो उस टाइम पीरियड की वजह से ये टेंस हमारे पास क्या टेंस बन गया है? ये टेंस बन गया है प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस. दिस इज द बेसिक डिफरेंस बिटवीन कंटीन्यूअस टेंस एंड परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस, ईदर प्रेजेंट परफेक्ट कंटीन्यूअस और पास्ट परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस. ओके, इज इट क्लियर क्लास 10? नाउ टेल मी, इज द डिफरेंस बिटवीन परफेक्ट कंटीन्यूअस टेंस एंड
सिंपल कॉन्टिन्यूस टेंस इज क्लियर टू ऑल ऑफ यू सो दैट आई कैन मूव फॉरवर्ड. बेटा टुडे हरीन, टुडे यू हैव टू कलेक्ट. टुडे इज 27th एंड टुडे इज द डे फॉर द कलेक्शन ऑफ कॉपीज. ओके सना अमजद, आर यू देयर? सना अमजद, लेट मी आस्क अदर स्टूडेंट्स एज वेल, दे शुड ऑल्सो पार्टिसिपेट. लेट मी चेक आर दे लिसनिंग मी और नॉट. सना अमजद, Sana, is it clear the difference between continuous tense and perfect continuous tense? Okay, fine. Okay, now Ayan Asif, are you there? Ayan Asif, are you there? Ayan, you are not replying me. Ayan is not here at all. Shame on you, boys and girls. Shame on you. Mehdi. Mehdi Raza, are you there? This. Okay, Mehdi, is the difference between continuous and present perfect continuous or past perfect continuous? Is it clear? Okay, okay. Mas Khalid, are you there? Mas Khalid, are you there? Most of the students are sleeping. Anyways, जो भी है आप लोग अपना नुकसान कर रहे हैं. Okay, class 10, let's move forward. Now we are going to do the translation of past perfect tense. Okay? Previously, I have told you the difference between continuous tense and perfect continuous tenses. The basic difference between these two is time period. Okay, now we are moving towards our next tense, that is past perfect tense. Okay, it's past perfect tense, and first of all we have to study about the structure of past perfect tense. Obviously very simple structure, subject plus had plus third form of verb. For example, she had finished the test. She had negative sentences. She had not finished the test, and interrogative. First of all, obviously, to make the sentence interrogative, helping verb will come first, had plus subject plus third form of verb and question mark. Had she finished the test? Acha. Now, if we talk about present perfect tense and past perfect tense, so what are the helping verbs do we use? Who is going to tell me? What are the helping verbs do we use? Now, what helping verbs do we use in a present perfect tense? Who will answer me? Yes, very good, Fauzia. Very good. Okay, who is this Adina? Where are you, beta? It's not present continuous tense. You are saying is, am, are. Where are you, Adina? Are you not getting me, beta? Are you sleeping? Beta, in present perfect tense, हेल्पिंग वर्ब्स जो हम यूज करते हैं वो है प्रेजेंट परफेक्ट टेंस में हैज और हैव. अच्छा, अगर तो सिंगुलर पर्सन है, सिंगुलर सब्जेक्ट है, तो हैज आएगा, और अगर हमारे पास प्लूरल सब्जेक्ट है तो हैव आएगा. बट इफ वी टॉक अबाउट पास्ट परफेक्ट टेंस, इफ वी टॉक अबाउट past perfect tense, so helping verb is only had. Okay,
ओके ओके अदीना, पांच परफेक्ट टेंस में जो हेल्पिंग वर्ब है वो हमारे पास सिर्फ हेड है। इधर द सब्जेक्ट इज सिंगुलर और इट्स प्लूरल, हेल्पिंग वर्ब विल बी हैड। ठीक है, चाहे हमारे पास सिंगुलर सब्जेक्ट है चाहे हमारे पास प्लूरल सब्जेक्ट है, हम हेल्पिंग वर्ब एक ही यूज करेंगे, हैड। और हैड के साथ एक बात आपने हमेशा याद रखनी कि अगर तो हमारे पास कॉन्टिन्यूस टेंसेज है, कॉन्टिन्यूस टेंसेज की एक ही बात है कि फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब और आई एन जी लगती है। अगर हमारे पास परफेक्ट टेंसेज हैं, अगर प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है, पास्ट परफेक्ट टेंस है या फ्यूचर परफेक्ट टेंस है, तो हेल्प फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब परफेक्ट टेंस के साथ कभी भी नहीं आएगी। परफेक्ट टेंस में हमारे पास हमेशा थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब यूज होती है। हमेशा ये छोटी छोटी टिप्स हैं जो आपने याद करनी है कि अगर आप किसी कॉन्टिन्यूस टेंस की बात कर रहे हैं तो कॉन्टिन्यूस टेंस में हमेशा फर्स्ट फॉर्म ऑफ वर्ब और आई एन जी लगता है, जबकि इफ़ यू आर टॉकिंग अबाउट एनी परफेक्ट टेंस, तो परफेक्ट टेंस में वी ऑलवेज आर सपोज टू यूज यू ऑलवेज आर सपोज टू यूज थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब। ठीक है, परफेक्ट टेंस में कभी भी थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब का इस्तेमाल, इसके अलावा किसी और टेंस का इस्तेमाल कभी भी नहीं होगा। ठीक है, सो लेट्स मूव टूवर्ड्स उर्दू आइडेंटिफिकेशन ऑफ दिस टेंस। चुका था, चुके थे, चुकी थी, या फिर या था, ये थे, ये। फॉर एग्जाम्पल, बच्चा स्कूल जा चुका था। अब एंड में चुका था आ गया, मुझे पता चल गया कि इट्स पास्ट परफेक्ट टेंस। लेकिन जरूरी तो नहीं है कि पास्ट परफेक्ट टेंस के आखिर में हमेशा चुका, चुके, चुकी, था, थे, थी ही आए। अगर उसके जुमले के आखिर में या था, ये थे, जी थी, यानी कि बच्चा स्कूल चला गया था, बच्चे स्कूल चले गए थे, बच्ची स्कूल चली गई थी भी आएगा, तो भी ये कौन सा टेंस कहलाएगा? पास्ट परफेक्ट टेंस। ओके, यानी कि मैं आपको दोबारा बता रही हूँ कि अगर चुका, पहली निशानी तो पास्ट परफेक्ट टेंस की यही है कि चुका था, चुके थे, चुकी थी, यही होगा। लेकिन इन सम केसेस हमारे पास हमेशा चुका था, चुके थे, चुकी थी नहीं होता है। सो इट्स नॉट कंपल्सरी ये हमेशा चुका था, चुके थे, चुकी थी का इस्तेमाल होगा। कभी चुका, चुके, चुकी के अलावा या था, ये थे, ही थी भी आ सकता है। फॉर एग्जाम्पल, मैंने अपना काम मुकम्मल कर लिया था। ठीक है, या फिर मैं इसको ये कह सकती हूँ कि मैं अपना काम मुकम्मल कर चुकी थी, या फिर मैंने अपना काम मुकम्मल कर लिया था। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल, मेरी वालदा ने खाना पका लिया था, या मेरी वालदा खाना पका चुकी थी। तो प्लीज कीप इट इन योर माइंड कि या था, ये थे, जी थी इज इक्वल टू चुका था, चुके थे, चुकी थी। इसी तरह अगर हम प्रेजेंट परफेक्ट टेंस की बात करें तो मेरी वालदा ने खाना पका लिया है, या फिर मेरी वालदा खाना पका चुकी है। तो चुका है, चुके हैं, चुकी है इज इक्वल टू या है, ये है, जी ही। चुका था, चुके थे, चुकी थी इज इक्वल टू या था, ये थे, जी थी। ओके, सो दिस इज उर्दू आइडेंटिफिकेशन। नाउ वी आर मूविंग टूवर्ड्स द ट्रांसलेशन ऑफ दिस टेंस। बहुत थोड़े से जुमले मैंने शामिल किए हैं, कुछ और सेंटेंसेस जो मैं आपसे वर्बली पूछूंगी। पहले हम इसको ट्रांसलेट कर लेते हैं, उसके बाद आई विल आस्क यू फ्यू सेंटेंसेस वर्बली इन द चैट बॉक्स। ओके, सो बच्चे स्कूल जा चुके थे, वेरी गुड, वेरी गुड। द चिल्ड्रन हैड गॉन टू स्कूल, गुड। ओके, मैं अपना काम मुकम्मल कर चुका था, अच्छा। एक चीज मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि बेटा मुकम्मल और खत्म, मुकम्मल करना और खत्म करना, एक तरह से हम उर्दू की सेंस में अगर बात करें तो दोनों चीजें सेम है, लेकिन वी आर प्रोवाइडेड विद डिफरेंट वोकैबुलरी फॉर दीज टू वर्ड्स। खत्म करना, फिनिश्ड,
मुकम्मल करना कंप्लीटेड. वट आई हैव ऑब्जर्व कि आप लोग मुकम्मल करना में भी फिनिश का वर्ड यूज कर देते हो. नो बेटा, इफ़ यू आर ट्रांसलेटिंग इट तो प्लीज़ ट्रांसलेशन हमेशा लिटरल होती है, यानी कि अकॉर्डिंग टू द प्रॉपर वर्ड यूज किए जाते हैं अकॉर्डिंग टू द उर्दू सेंटेंस. अगर मैं कहूँ कि मैं अपना काम ख़त्म कर चुका था तो आप लिखेंगे आई हैड फिनिश्ड माई वर्क. अब यहाँ पर ख़त्म करना नहीं है, यहाँ पर है मैं अपना काम मुकम्मल कर चुका था, आई हैड फिनिश्ड माई वर्क. ओके सॉरी, आई हैड कम्प्लीटेड माई वर्क. देखिए आप लोगों के चक्कर में मैं भी फिनिश्ड वर्ड यूज करने लगी हूँ. इट्स आई हैव कम्प्लीटेड माई वर्क. स्नेहा थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब यूज करेंगे बेटा. वी आर टॉकिंग अबाउट परफेक्ट टेंस. परफेक्ट में हमेशा थर्ड फॉर्म ऑफ वर्ब का इस्तेमाल होता है. ओके, मेरी वालदा सो चुकी थी. ओके वेरी गुड. माई मदर हैड स्लेप्ट. गुड. ओके, मैं बस कराची रवाना नहीं हुई थी. अब आप देखें यहाँ चुकी थी के बजाय आया जी थी. बस कराची रवाना नहीं हुई थी. निशा, रवाना होना इज नॉट अराइव. अराइव मीन्स पहुंचना. डिपार्टेड. डिपार्टेड हमेशा आप लोग देखें एयरपोर्ट पे जब आप जाते हैं एक सेक्शन अराइवल का होता है, उसका मतलब होता है आमद, यानी कि आए हैं. डिपार्चर का एक सेक्शन होता है जिसका मतलब होता है रवानगी. बस कराची रवाना नहीं हुई थी. द बस हैड नॉट डिपार्टेड फॉर कराची. इज इट क्लियर? डी ई पी ए आर टी ई डी. डिपार्टेड, रवाना होना. ओके, चपरासी घंटी बजा चुका था. चपरासी घंटी बजा चुका था. हू इज ट्रांसलेटिंग इट? यस, द पियोन हैड रंग द बेल. द पियोन हैड रंग द बेल. ओके गुड. बारिश थम गई थी. अब आप देखिए मैंने ये नहीं लिखा बारिश थम चुकी थी, मैंने लिखा है बारिश थम गई थी. या था ये थे जी थी. बारिश थम गई थी. इज गोइंग टू ट्रांसलेट इट. मौसम का जुमला है. वी ऑलवेज स्टार्ट मौसम का जुमला विद इट. बेटा इसकी ट्रांसलेशन होगी इट हैड स्टॉप्ड रेनिंग. इट हैड Stopped raining. Good, Harim. Okay. क्या नौकर जूते पॉलिश कर चुका था? क्या नौकर जूते पॉलिश कर चुका था? Yes. Very good, Huria. Had the servant polished the shoes? ओके, द नेक्स्ट वन इज मरीज को अस्पताल ले जाया जा चुका था. व्हाट काइंड ऑफ सेंटेंस इज दिस? व्हिच सेंटेंस इज दिस? मरीज को अस्पताल ले जाया जा चुका था. यस, क्योंकि वी ओनली नो अबाउट द एक्शन बट वी डोंट नो द डूअर ऑफ द एक्शन. द पेशेंट हैड बीन टेकन टू द हॉस्पिटल. Very good, Harim. Patient had been taken to the hospital. Very good, Faiza. Okay, now there are few sentences which are not part of our exercise, but I will ask you these sentences verbally, and you are going to translate them. Okay, who is going to translate this sentence? I am telling you. Let me think about a very good sentence. I want to ask you.
माहीगीर मछलियां पकड़ चुके थे। माहीगीर मछलियां पकड़ चुके थे। यस वेरी गुड। फिशरमैन हैड कॉट, कॉट होगा फाइजा, इट्स नॉट कैच्ड, इट्स कॉट। द फिशरमैन हैड कॉट द फिश। वेरी गुड अमार, उमर, वेरी गुड। ओके नेक्स्ट सेंटेंस इज, लोग आग बुझा चुके थे। लोग आग बुझा चुके थे। आग बुझाने की वोकैबुलरी मतलब फायर एक्सटिंग्विशर होते हैं ना, हर जगह हमारे स्कूल में भी है एक्सटिंग्विश। ओके लोग आग बुझा चुके थे। Who is going to translate it? Yes, the people had extinguished the fire. Good. Okay. Next sentence is, मैं खत लिख चुका था। मैं खत लिख चुका था। यस आई हैड रिटन लेटर। वेरी गुड एवरीबॉडी। ओके डॉक्टर मरीज का मुआयना कर चुका था। डॉक्टर मरीज का मुआयना कर चुका था। Who is going to translate it? Doctor, yes, very good. The doctor had examined the patient. Very good, Muhammad Umar. Okay, next sentence is, बावर्ची खाना पका रहा है। बावर्ची खाना पका रहा है। अब आपने खुद देखना है ये कौन सा टेंस है। वेरी गुड द कुक इज प्रिपेयरिंग द मील और कुकिंग द फूड दोनों तरह से ठीक है। अच्छा नेक्स्ट सेंटेंस इज, उसने वजीफा हासिल कर लिया था। वजीफा मीन्स स्कॉलरशिप। ओके उसने वजीफा हासिल कर लिया था। उसने वजीफा हासिल कर लिया था। वेरी गुड हुरिया, वेरी गुड, गुड, वेरी गुड। ओके नेक्स्ट सेंटेंस इज, वो जुर्माना अदा कर चुका था। वो जुर्माना अदा कर चुका था। जुर्माना मीन्स फाइन। वो जुर्माना अदा कर चुका था। यस ही हैड पेड द फाइन। ओके वेरी गुड एवरीबॉडी। So I hope today's translation is clear to all of you. Today we did translation of past continuous tense and past perfect tense. Inshallah, in our next lecture we will do the translation of next tenses. I have given you a tip कि अगर आप पहले चार tenses अच्छे से याद कर लो, उनको समझ लो, अगले आठ आपको automatically खुद ही समझ में आ जाए। So till my next lecture, take very good care of yourself. Stay home, stay safe. Thank you and Allah Hafiz.